जी नमस्कार दोस्तों, मैं अनूप आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपकी ही अपनी चैनल पेंटरिस्ट पे। तो दोस्तों, वीडियो के शुरुआत में ही आप सभी को मैं बताना चाहूँगा कि मैं आज आपके लिए एक सी बीच लैंडस्केप लाया हूँ। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। वाटर कलर से बनने वाला है ये पेंटिंग और काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। मुझे आशा है कि आप सब इस वीडियो को ज़रूर पसंद करेंगे। तो अगर पसंद आए तो अंत में जाके छोटा सा एक लाइक कर देना। और अगर आप ऐसी ही पेंटिंग रिलेटेड वीडियोस में इंटरेस्टेड है तो अभी के अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही इंटरेस्टिंग पेंटिंग वीडियोस मेरे चैनल पे लाता रहता हूँ। और वो बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी ऑन रखना, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो लाऊँ उसके नोटिफिकेशन आपको मिस ना हो, इंस्टेंटली ज़रूर मिले। और ये कहना चाहूँगा दोस्तों कि अगर आप मुझे इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पे फॉलो करना चाहते हैं तो मैं अपना इंस्टा हैंडल लिंक और फेसबुक पेज का लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो वहाँ से फॉलो कर सकते हैं। तो अभी एंजॉय कीजिए इस वीडियो को।
दोस्तों, अगर आप मेरे द्वारा किए गए ऑयल पेंटिंग वीडियोस का मज़ा लेना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए आई बटन पे एक बार ज़रूर क्लिक कीजिए। दोस्तों, मेरे चैनल पे और भी बहुत सारे वाटर कलर पेंटिंग्स मौजूद है, तो उनका डेमोन्स्ट्रेशन वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए आई बटन पे क्लिक कर सकते हैं। दोस्तों, मैंने काफ़ी सारे पेंटिंग्स एक्रिलिक कलर से भी बनाई है, तो वो वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए आई बटन पे क्लिक कर सकते हैं।
दोस्तों, आज का ये जो सीरीज वाला पेंटिंग था, ये भी लगभग कंप्लीट होने ही वाला है। तो मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो को आपने अंत तक ज़रूर एंजॉय किए होंगे। अगर एंजॉय किए हैं तो एक छोटा सा लाइक ज़रूर करके जाना और अपना कमेंट्स देने में भूल मत जाना दोस्तों, अपना कमेंट्स ज़रूर देना। और मिलता हूँ ऐसी ही कोई इंटरेस्टिंग पेंटिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। आपका दिन शुभ रहे।